वालेकुम व्यूअर्स, राइट नाउ मैं मौजूद हूँ कुवैत मॉल के साइड लोकेशन के ऊपर। लास्ट वीक मैंने जब आपको इसकी कंस्ट्रक्शन अपडेट दी थी तो इसका बेड जो है तैयार हो रहा था, सिर्फ बेड का काम हुआ था। अब आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जो है कॉलम की फिक्सिंग भी होगी और स्टील वर्क आप देख रहे हैं इसका बहुत ही तेजी से इन्होंने यहाँ पे एक स्टील का जाल बिछा दिया है। यहाँ पर अभी भी आपके पास लिमिट से ऑप्शन है, यहाँ पर आप कमर्शियल इन्वेस्टमेंट के अंदर फूड कोर्ट की कोई भी यूनिट बुक करवा सकते हैं। इसके अलावा रेजिडेंशियल में आपके पास स्टूडियो अपार्टमेंट, 1 बेड अपार्टमेंट, 2 बेड अपार्टमेंट और इसके अलावा पेंट हाउसेज के ऑप्शन भी अवेलेबल है, वो भी ईजी इंस्टॉलमेंट प्लान के ऊपर। तो देर मत करें, अभी दिए गए नंबर पर रब्ता करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। कस्टमर्स और इन्वेस्टर्स के सरमाए का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। ग्लोब स्टेट एंड बिल्डर्स।